नमस्कार दोस्तों, फिर से स्वागत है आपका आयुर्वेद ज्ञान के सागर यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आज मैं फिर इस वीडियो में बात करने वाला हूँ। अगर जो आपके घुटने की हड्डियाँ कट कट बोलती हैं, आप उठने बैठने पर आपकी हड्डियाँ कट कट बोलती हैं, या चलते हैं तब आपकी हड्डियाँ कट कट बोलती हैं, तो आज मैं ऐसा घरेलू नुस्खा बताने वाला हूँ। दोस्तों आप इसे हमेशा के लिए ख़त्म कर सकते हैं। कोई तो बोलता है दोस्तों ये कैल्शियम की कमी है, कोई कहता है घुटने की ग्रीस ख़त्म हो चुकी है। ऐसा काफ़ी देहाती में बोलते हैं दोस्तों। हालांकि ऐसा होता तब है जब आपके कब्ज़ की बीमारी होती है, आपके गैस होती है, तो उसमें आपकी हड्डियों में हवा भर जाती है। जैसे आप उठते बैठते हैं तो ये कट कट करने लगती है। तो ऐसी बीमारी का इलाज मैं आपको घरेलू नुस्खा बताने वाला हूँ, आप हमेशा के लिए इसे ख़त्म कर सकते हैं। और दोस्तों कुछ हो की तो सूजन स्टार्ट हो जाती है। अगर जो ज़्यादा ही दिक्कत हो जाती है, तो जब ज़्यादा दिक्कत हो जाए तो दोस्तों डॉक्टर की सलाह लें और डॉक्टर के पास जाना चाहिए दोस्तों। और जो आपको रोज़ ज़िंदगी में क्या करना है दोस्तों, उसे भी जान लें। दोस्तों आपको चने लेने यहाँ पर, या आपको मेथी दाना लेना, उसे फुलो लें और उसे फुलो के रख दें रात में, और सुबह को उसका पानी पिए और उसे चबा चबा कर आप खा लें मेथी दाना को। दूसरा आपको यहाँ पर रेमेडी जो लेनी है वो है यहाँ पर काबुली चना। इसे भी फुला करके आप सुबह को इसे खाली पेट खाएं तो आपकी ये समस्या ख़त्म हो सकती है। और तीसरी रेमेडीज है यहाँ पर हल्दी वाला दूध। तो दोस्तों सुबह या शाम एक टाइम आप हल्दी वाला दूध लें हल्का, तो इससे आपके यह हड्डियों की कट कट होनी बंद हो जाएगी। और आप कैल्शियम के भी यहाँ पे इंजेक्शन लगा सकते हैं, कैल्शियम की टैबलेट खा सकते हैं दोस्तों। और अपने नज़दीकी डॉक्टर से सलाह लें अपने। तो मिलूँगा फिर एक नई जानकारी के साथ फिर से। नमस्कार।